मांस खाना पाप है या फिर पुण्य? पुराणों के अनुसार किसी भी व्यक्ति को अगर आत्म शांति चाहिए है तो उसे कभी भी किसी भी जीव का मांस नहीं खाना चाहिए। अपना पेट भरने के लिए या सिर्फ मांस के स्वाद के लिए किसी भी जीव की हत्या करना मनुष्यता नहीं कहलाती। दूसरा, कुछ लोग तो अंडे को शाकाहारी बोलते हैं, लेकिन एक बार सोचिए, अंडों से तो बच्चा जन्म लेता है, इसका मतलब अंडों के अंदर भी तो जीवन है, तो अंडे कैसे शाकाहारी हो सकते हैं? तीसरा, कुछ लोग ये भी कहते हैं कि मांस खा के हमने कोई पाप नहीं किया, क्योंकि हमने तो सिर्फ मांस खाया है, मारा तो किसी और ने है। तो पुराणों के अनुसार मांस खरीदने वाला धन से प्राणी की हिंसा करता है, मांस को खाने वाला उपभोग से करता है और मारने वाला मार कर हिंसा करता है। जो मनुष्य मांस लाता है, जो मंगाता है, जो अंग काटता है, जो खरीदता है, जो बेचता है, जो पकाता है और जो खाता है या खिलाता है, वे सभी बराबर से पाप के भागीदारी कहलाते हैं।